जो वो खंभा का पुल लेकर था वो गिराइए रास्ता तो सारा बिच्चे डूब गया। भैया सड़क को पड़ नहीं है नहीं नहीं कोई पुल नहीं। लो जी ਇਹ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ ਨਦੀ IIT ਰੋਪੜ। IIT ਰੋਪੜ ਦੇ ਕੰਧ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਰਾ ਪਾਣੀ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਤੇ ਇੱਧਰ ਸਤਲੁਜ ਦਰਿਆ ਪੂਰਾ ਚੱਲ ਵੀ ਚੱਲ। ਬਸ ਸਾਰੇ ਆਪਣਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖੋ ਵੀ ਪਾਣੀ ਪੂਰਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਜੇ ਮੀਂਹ ਪੈ ਗਿਆ ਉਹ ਜੀ ਇਹ ਰੋਡ ਹੈ ਆ पूरा पानी आ चुका है। इस साइड से IIT रोपड़ ये भी पूरी भर चुका है पानी। इत्थे IIT रोपड़ की वॉल के नाल पानी लग्या हुआ जी कंध के नाल पूरा पूरा। देखो इन्हों के बेचारियों के घर जड़े सीगे बन के अंदर सी ते बन के अंदर आ गया पानी पूरा ते अपनी झुग्गियां झोपड़ियां बाहर आके बैठे। ये सारा दरिया है जिहदे विच पानी आ चुका हो। लोगों ने अपनी रहायश बनाई हुई सी बिल्कुल IIT के अपोजिट साइड। लो जी अज डेट 9 जुलाई 2023 ये IIT रोपड़ ते पानी देखो ते बिल्कुल अपोजिट साइड सतलुज दरिया जोड़ा कि पूरा चल रहा। अदरवाइज सतलुज दरिया इत्थों तकरीबन अद्धा किलोमीटर अगे चलता है और ये कल के मीह ते अज के मीह ने पूरा सतलुज दरिया बंद करा के रह रही थी। तो हुण सड़क के उत्ते अपना सारा समान लेके बैठे है। सो दोनों पासे पानी है। अगर मीह होर पै जाता तो बड़ा एक बड़ा खतरा हो सकता है। सतलुज दरिया जी ये भर के चल रहा पूरा इस टाइम। तो सतलुज दरिया के नाल लगते पिंडां नूं गुजारिश है कि थोड़ा ध्यान नाल ये है जी सतलुज दरिया दे विच पानी जा रहा है। इधर सारा छड़ता है। तो बहुत तेज मीह पिया है। 9 जुलाई 2023 की वीडियो है अज।